गांव में आग लगी। सभी लोग उसे बुझाने में लगे। वही एक चिड़िया अपने चोंच में पानी भरती और आग में डालती रही। फिर जाकर पानी ले आती, आग में डालती। एक कौवा ये देख रहा था। कौवा बोला, अरे पगली, तू कितनी भी मेहनत कर, तेरे बुझाने से ये आग नहीं बुझेगी। उस पर चिड़िया बोली, मुझे पता है मेरे बुझाने से आग नहीं बुझेगी, लेकिन जब भी इस आग का जिक्र होगा तो मेरी गिनती बुझाने वालों में और तेरी गिनती तमाशा देखने वालों में होगी। अब ये सोचना है कि हम किन में आते हैं। कई बार हम सोचते हैं कि मेरे अकेले के करने से क्या होगा, पर ये बात भूलनी नहीं चाहिए कि बड़े से बड़े सफर की शुरुआत भी एक छोटे कदम से होती है।